हेलो एवरीवन। अगर पेशेंट आपको आके बोलता है कि डॉक्टर मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब है, गले में हमेशा ऐसा महसूस होता रहता है जैसे कि गला पूरा छिल गया है, बहुत ही ज़्यादा दर्द महसूस होता है और ऐसा लगता है कि जब मौसम एकदम ठीक होता है, एकदम क्लियर होता है, तब मुझे ये तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं। मौसम चेंज होने की वजह से नहीं बढ़ती, बल्कि मौसम जब एकदम ठीक होता है तब मुझे ये तकलीफ़ें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, जिसकी वजह से मेरी आवाज़ बैठ जाती है। आवाज़ बैठने की वजह से क्या होता है कि मेरे को बोलने का भी मन नहीं करता और गले में भी इतना ज़्यादा खराशपन महसूस होता है। तो आप कॉस्टिकम 30 की 2-2 बूंद सुबह शाम ले सकते हैं, उससे आपको बहुत ही जल्दी आराम महसूस हो जाएगा। थैंक यू।